देखिए दोस्तों, बाथरूम में एग्जॉस्ट फैन के लिए 200 mm कोर कटिंग करेंगे। बड़ा बाथरूम है तो दो तो वेंटिलेशन है, दो और करेंगे यहाँ पर। तो मशीन दीवार में हमने फिट कर ली है। जब भी बाथरूम में आप कोर कटिंग करें वहाँ पर कोई पाइप नहीं होना चाहिए। तो बड़ा बिट लोड लेता है तो जल्दबाजी बिल्कुल न करें। ये देखिए इस प्रकार से हमने छेद निकाल लिया है। दीवार में ईंट है, यहाँ पर सरिया और बीम नहीं है। तो दूसरा भी इसी नाप के अनुसार हम निकालेंगे। तो ये देखिए एकदम ब्यूटीफुल कटिंग हमारी मशीन कर रही है। इस काम का कितना चार्ज लें आप कमेंट में बताओ।